बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ये देखें कितने खस्ता, क्रंची और सॉफ्ट, ये सारी खूबियाँ हैं इस कुलचे के अंदर जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मैं आपके लिए बना रही हूँ आज हज़ारा के मशहूर कुलचे जो हज़ारा में पकवान के नाम से पहचाने जाते हैं। और ये रेसिपी स्पेशली मैंने हज़ारा से आपके लिए मंगवाई है। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी, और अगर आपने अभी तक टेस्ट नहीं किए तो आप ज़रूर बनाएं और इंशाल्लाह आपको ये बहुत ही अच्छी लगेगी। और अगर आपको पसंद आए तो फिर मेरी वीडियो को भी लाइक कर देना, कमेंट कर देना और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। तो ये बेहतरीन कुलचे बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका शीरा तैयार करेंगे। शीरा बनाने के लिए 1 कप पानी ऐड करेंगे और 3 बाउल चीनी डालेंगे। ये बाउल का साइज़ आप देख लें, आप आटे और चीनी के लिए सेम यूज़ करेंगे। तो ये मैं 3 बाउल चीनी डाल रही हूँ। और अब सौंफ डालेंगे, 2 टेबलस्पून मैं सौंफ ऐड कर रही हूँ। और ये सौंफ मैंने पहले से ड्राई रोस्ट किए हुए हैं। अब चूल्हा ऑन करेंगे और शीरा पकाएंगे, गाढ़ा सा चम्मच चलाते रहेंगे। आंच हम दरमियानी रखेंगे और मुसलसल चम्मच चलाते चलाते इस गाढ़े से शीरे को तैयार करेंगे। और इस तरीके से करते करते ये चीनी भी मेल्ट हो जाएगी और सौंफ का अर्क भी अच्छे तरीके से शीरे के अंदर ऐड हो जाएगा। तो ये लगभग 8 मिनट इसको शीरे बनाने में लगते हैं और ये शीरा हमारा बहुत ही गाढ़ा बनता है। और अब हमारा ये शीरा बिल्कुल रेडी हो चुका है। आंच हमने बंद कर दी है। अब इसको ठंडा करेंगे, कुछ देर रखेंगे और अब ये बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा शीरा। और आगे का प्रोसेस ये है कि एक थाल के अंदर आटा डालेंगे और जिस बॉल से मैंने चीनी डाली थी उसी बॉल से मैं ये आटा डाल रही हूँ। 3 बॉल आटा ऐड करेंगे और ये वही आटा है सिंपल जो हम रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं। और इसमें 1.5 बॉल सूजी डालेंगे उसी बाउल से जिससे मैंने आटा डाला था। ये 1.5 यानी एक पूरा और एक आधा, और आधा चम्मच सोडा। अब ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स करेंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर घोल बनाएंगे। और अब ये 3 अंडे लेंगे, अंडों को पहले अच्छी तरह फेंटेंगे। और अब ये जो हमने इसके अंदर होल बनाया था आटे के अंदर, इसके अंदर पहले अंडे डालेंगे और अब 1 कप ऑयल डालेंगे। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और अब जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा तो जो हमने शीरा बनाया है थोड़ा थोड़ा शीरा डालते जाएंगे और इस आटे को हम गूंदेंगे। तो थोड़ा थोड़ा शीरा करके डालते जाएंगे, एकदम से सारा नहीं डालेंगे वरना आटा नरम भी हो सकता है। और अगर कभी आटा हमारा नरम हो गया तो हम थोड़ा सा आटा और थोड़ी सी सूजी मज़ीद ऐड कर लेंगे। तो पहले हम इसको गूंदते हैं और देखते हैं, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी जो है आटे की वो ज़्यादा हार्ड भी नहीं रखनी और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखनी, बिल्कुल दरमियानी रखनी है। और अगर अब ये सॉफ्ट हो जाए तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा आटा या थोड़ी सी सूजी या दोनों ही मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें लगता है कि थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो चुका है, हाथों के साथ ज़्यादा चिपक रहा है। तो 2 टेबलस्पून आटा और 2 टेबलस्पून सूजी मैंने मज़ीद ऐड कर दी है इसको बराबर करने के लिए, ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए और ज़्यादा नरम ना हो जाए। तो अब ये गूंदेंगे इस तरीके से अच्छी तरीके से। ये इसको थोड़ा सा गूंद के अब 5 मिनट के लिए रेस्ट देंगे और 5 मिनट के बाद इसको दोबारा थोड़ा सा गूंदेंगे। और अब गीला हाथ लगा के थोड़ी देर के लिए रख देंगे, 5 मिनट के लिए तकरीबन। तो अब ये हमारा आटा कुलचे बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब थोड़ा थोड़ा लेंगे इस आटे को, यानी कि छोटे छोटे पेड़े बना के गोल गोल करके इसको हथेली में इस तरह बड़ा करेंगे। और इसको डिज़ाइन बनाने के लिए ये पकोड़े तलने वाला जो स्टेनर होता है उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा के उसके ऊपर ये कुलचे बनाएंगे इस तरीके से। अब दोबारा से आपको दिखाती हूँ, हाथों पे तेल लगा हुआ है ताकि ये चिपके ना।
और इसको इस तरीके से बड़ा करेंगे। अब ये स्टेनर जो है इसके ऊपर हमने ऑलरेडी ऑयल लगाया हुआ है, इस पर थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि इसका डिज़ाइन इसके ऊपर छप जाए। अब इसको फोल्ड करते जाएंगे इस तरीके से, और इस तरीके से रोल किया और ये हमारा कुलचा रेडी हो गया। सारे कुलचे रेडी हो चुके हैं। अब इसको तलेंगे तो ऑयल दरमियानी गरम करेंगे, फुल गरम नहीं करेंगे वरना ऊपर से जल्दी जल्दी कलर पकड़ लेंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो दरमियाना जो है गरम है ऑयल, और ज़्यादा भी नहीं डालेंगे क्योंकि अभी ये जब फूलेंगे तो जगह ज़्यादा लेंगे। तो ये आहिस्ता आहिस्ता फूलेंगे और आँच को हमने मैनेज करना है, पहले हल्का रखना है बाद में तेज़ करना है, ताकि पहले ये अंदर से पक जाएं और बाद में ऊपर से थोड़े क्रंची हो जाएं। तो इस तरीके से सारे कुलचे हम तलते जाएंगे और ये कलर आ गया है, बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और जब हम ये ठंडे करेंगे तो इसका कलर और भी तेज़ हो जाएगा। तो इस तरीके से बहुत ही सेव कर सकते हैं, सारे इस तरीके से रेडी कर लें और फिर एक शॉपर में बंद कर दें या किसी एयर टाइट डब्बे में बंद कर दें, और आप काफ़ी लंबे अरसे तक इनको सेव कर सकते हैं। और नाश्ते में खाएं या स्नैक टाइम पे खाएं, बच्चों को लंच में दें। मेरे बच्चे तो बहुत ही शौक से खाते हैं, और अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपके बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएंगे। ज़बरदस्त रेसिपी है। और अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना। आपके देखने के लिए बहुत शुक्रिया, और मज़ीद अच्छी रेसिपी के साथ मैं दोबारा हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।